हेलो राम राम गाइज। ये देख सकते हैं अभी ये मिट्टी लेवलिंग का यहाँ काम चल रहा था, तो लेवल करते समय हम वीडियो तो नहीं बना पाए, लेकिन अभी हम वीडियो बना रहे हैं। ये देख सकते हैं लेवलिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि लेवल जो है सो पता नहीं चलता है। ये सारा काम लगभग फिनिश हो गया है। हम आपको बैक साइड कैमरा करके दिखाते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं लेवल मतलब किस तरह से हुआ है। आप कमेंट करके हमें बताएं और ये फिनिशिंग कैसा है ये बताएं। प्राइवेट काम में ये सब देखा जाता है अक्सर। आपको हम लेवल जो है सो करेक्ट देख सकते हैं, यहाँ से हम लेवल भी देख सकते हैं, कहीं भी हाइट नहीं दोस्तों। तो और ये हमारा हिटाची है। तो काम मेरा लगभग फिनिश हो गया है। बाकी दोस्तों बाकी हम मिलते हैं बाद में, तब तक के लिए बाय बाय।